शावेज शेख को काफ़ी दिनों से दिल कर रहा था केएफसी स्टाइल ना जिंगर चिकन खाने का। मैंने जिंगर चिकन भी बनाया था, लेकिन आज विंग्स मैंने निकाले तो सोचा चलो इनको भी ना जिंगर स्टाइल में बनाते हैं। ये इतने आसानी से और इतने मज़े के बने कि जिसकी कोई इंतहा नहीं। बच्चों को इतने अच्छे लगे और मुझे खुद भी और हस्बैंड को भी। इनको ना मैंने अच्छी तरह से वॉश करके भिगो दिया था सिरके और नमक वाले पानी में 2-3 घंटों के लिए। उससे ना ये अच्छी तरह से क्लीन हो जाते हैं और थोड़े फूल भी जाते हैं। इसके बाद अपनी पसंद के मुताबिक इनको मसाले लगाने हैं और बाद में फिर मैदे की 2 बार कोटिंग करके ना इनको फ्राई कर लेना है। तो इस तरीके से हमारे घर में बैठे बिठाए ना जिंगर विंग्स रेडी हो जाएंगे, बहुत ही मज़े के और लजीज।